राम के नाम पे डंडे बरसते थे, गोलियां चलती थी। आज गोली नहीं, आज तो जय श्री राम की बोली निकलती है सबके मुंह से। आज उत्तर प्रदेश में राम भक्तों पर गोली नहीं बल्कि पुष्प वर्षा हो रही है, पुष्प वर्षा। 22 जनवरी को आपने देखा होगा ना, अयोध्या में जब आदरणीय प्रधानमंत्री जी रामलला विराजमान के कार्यक्रम के भव्य कार्यक्रम को आगे बढ़ा रहे थे और 5 सदी के इंतजार को समाप्त कर रहे थे, तब आसमान से पुष्प वर्षा का कार्यक्रम भी हेलीकॉप्टर के माध्यम से हो रहा था ना। आज तो अयोध्या की पहचान दीपोत्सव और रामोत्सव से हो गई है। आज भव्य और दिव्य और नव्य अयोध्या के दर्शन हमें देखने को मिल रहे हैं। हमारी पीढ़ी धन्य हो गई है। जो 500 वर्षों से हमारे पूर्वजों का एक संकल्प था, वह संकल्प पूरा हुआ है। अयोध्या में प्रभु राम फिर से विराजमान हुए हैं। इससे बड़ी बात हम सब भारतवासियों के लिए, उत्तर प्रदेश वासियों और गोंडा वासियों के लिए दूसरी नहीं हो सकती है। इन सब के लिए भी मैं आपका अभिनंदन करता हूं।